Assalamu alaikum. As the president of APNA Alliance 2018, I want to invite all of you to please come and join us in Dallas on July 5th. This year, APNA Alliance is bringing a wonderful, wonderful program for all of you that is going to be full of fun, entertainment, and knowledge. For this, we are extremely thankful to APNA President Dr. Iqbal Zafar Hamid, Chairperson of Summer Meeting Dr. Nasir Daud, and wonderful EC of APNA Alliance. I am Dr. Daud Nasir. I am the chairman of the Summer Host Committee 2018. On behalf of the APNA Convention Host Committee, I invite all of you to attend the spectacular APNA Summer Convention 2018, which will be held at the Anatole Hilton Resort in Dallas downtown from July 4th to July 8th, 2018. Dallas is a modern city in the North Texas area. It is a commercial and cultural hub of the region. This will be APNA's 41st annual convention, and many new events and projects will be introduced in the field of education and healthcare in order to engage the membership. Along with traditional CME, new certification courses like basic life support, advanced cardiac life support, along with ethics lectures will be provided. Multiple clinical and non-clinical workshops and panel will be the highlight for the morning session. There will be several programs for the youth, young adults, and young physicians in the areas of college admission and career development. The resort itself offers multiple recreational venues, such as a water park for all ages to beat the heat of Texas. The exhibit hall, with its unique design and booth layout, will be the hub for several programs throughout the convention days. For the convenience of members and their guests, more than 200 exhibits are set up so that businesses can showcase their valuable product to the sector of the community with strong buying capacity. For the businesses, this will be the ultimate golden opportunity to showcase their products. Over 5,000 physicians and their families from across the globe will attend this meeting. The host committee is working very hard to make it a family-friendly meeting with something for everyone from every age group to do. Education, healthcare, advocacy, social and charity projects, networking, camaraderie, and world-class entertainment are just a few of the highlights to mention. We, the host committee of APNA 41st Annual Convention, cordially invite all of you to have a unique experience at your home away from home. You will surely have the time of your life with your colleagues, business associates, friends, and family. Thank you. I'm Dr. Daud Nasir. I'm the chairman for APNA Host Committee 2018. जी तो नाज़रीन, मैं इस सेगमेंट में मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ वो अपना और अपना अलायंस के बारे में है. जैसे कि आपको पता है कि हर साल की तरह इस साल भी अपना डैलस में आपके लिए बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम लेकर आ रहा है. दैट इज़ गोइंग टू बी फुल ऑफ फन, एंटरटेनमेंट एंड एजुकेशन, क्योंकि आपको पता है कि एजुकेशन के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते. और फन तो और एंटरटेनमेंट तो एक ज़िंदगी का हिस्सा है, उसके बगैर तो लाइफ विल बी सो बोरिंग. तो जो ख़ास मेंशन मैं करना चाहती हूँ वो मैं जुलाई 5th का इवेंट, अपना अलायंस जुलाई 5th का इवेंट मेंशन करना चाहती हूँ, जिसमें कि आतिफ असलम आ रहा है एंड ही इज़ अ बिग एंटरटेनमेंट. एज यू ऑल नो दैट वी ऑल वुड लव टू हियर हिम लाइव ऑन स्टेज. तो डेफिनेटली आप लोगों ने आना है, आपने हमें ज्वाइन करना है. आप किसी तरह भी आप अपना की वेबसाइट पे जाइए, आप अपना अलायंस की वेबसाइट पे जाइए, आप लॉग इन कीजिए, आप अपना ने रजिस्ट्रेशन खोल दिए, आप रजिस्टर करवाइए. जुलाई 4th से जुलाई 8th तक हम कर रहे हैं, और अपना अलायंस का जो प्रोग्राम है वो जुलाई 5th को हो रहा है. और एंटरटेनमेंट के जो टिकट्स हैं वो 130, इट्स उनकी जो प्राइस है
बहुत रीजनेबल प्राइस है एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ़ यू कैन अफोर्ड दैट. इट्स 130 विद डिनर प्लस एंटरटेनमेंट, और जो खाली एंटरटेनमेंट है दैट इज़ $80 विच इज़ वेरी रीजनेबल. और अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो मैं हाजिर हूँ. मेरा आप ईमेल लिख सकते हैं, इत्सानहा sanaha2007@yahoo.com. आपको जो भी हेल्प चाहिए होगी आप मुझे लिखिए, ईमेल कीजिए, आई एम देयर टू हेल्प यू. और आप अपना की वेबसाइट पे भी जाके कर सकते हैं, सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी इंशाल्लाह डेफिनेटली. देखिए नाज़रीन, इन सब का मकसद लगता तो ऐसे है ना कि हर चीज़ खुद ही हो रही है, हर चीज़ बड़ी आसानी से हो रही है, लेकिन बिलीव मी देयर इज़ लॉट ऑफ एफर्ट, देयर इज़ लॉट ऑफ एनर्जी, देयर इज़ लॉट ऑफ हार्ड वर्क बिहाइंड ऑल दिस. हमें दूसरों को सपोर्ट करना होगा. देखिए जब तक हम किसी को सपोर्ट नहीं करेंगे हम आगे नहीं बढ़ सकते एज अ नेशन, एज अ कम्युनिटी. और हमें अपने बच्चों से, हमने अपने बच्चों को भी एक अपनी कम्युनिटी को एक लेवल पर लेकर जाना है ताकि हमारे बच्चे भी कल को एक को दे शुड बी प्राउड ऑफ अस कि जी हमारे पेरेंट्स ने इतनी मेहनत की थी और आज हमारी कम्युनिटी बन. अदरवाइज वी डोंट वांट देम टू लूज देयर आइडेंटिटी. वो जब हम अपना जैसे किसी फोरम में जाते हैं, किसी अपना की जब हम ये मीटिंग्स अटेंड करते हैं तो हमें पता चलता है जब पूरे अमेरिका से लोग आए होते हैं, कोई अमेरिका के किसी कोने से, कोई किसी कोने से, नॉर्थ अमेरिका से, तो हमें पता चलता है कि इतने ज़्यादा टैलेंटेड पाकिस्तानी कम्युनिटी इस जगह पे है एंड वी फील सो प्राउड ऑफ आर सेल्फ. अब हमारा जो नेक्स्ट काम है वो ये है कि हमने नेक्स्ट जो यंग जनरेशन है उसको अपना में इन्वॉल्व करना है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज दे आर आर फ्यूचर. और उनको जब तक हमारे हम एक दूसरे से लिंक नहीं होंगे कम्युनिटी में, जब तक कि हम एक दूसरे के साथ हमारे अच्छे रिलेशंस नहीं होंगे तो हमारी कम्युनिटी जो है वो प्रोग्रेस नहीं कर सकती. और आपको पता है पाकिस्तानीज आर अ वेरी प्रोग्रेसिव नेशन. और ये एक ये भी स्टडीज़ हैं कि इन अमेरिका आफ्टर ज्यूज पाकिस्तानीज दे हैव द हाईएस्ट रेट ऑफ एजुकेशन, दे आर वेल एजुकेटेड, वेरी वेल एजुकेटेड. और उसमें ये हमारा हार्ड वर्क है, ये आपका हार्ड वर्क है जिसकी वजह से आपने इतनी एजुकेशन हासिल की, आप इधर आए, आपने इतनी मेहनत की. और अब उन चीज़ों को हमें एक कंसोलिडेट करना है, हमें एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे लाना है जो कि हमारे बच्चों के फ्यूचर के लिए भी हो, हमारी नेक्स्ट जनरेशन के लिए भी हो और हमारे लिए भी हो. इसमें इतनी अच्छी हमें अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं टू सोशलाइज, टू मिंगल विद ईच अदर, टू बाय न्यू क्लोथ्स. इवन जो इनकी एग्जीबिशंस होती हैं, मेरी तरह आप सबको भी शौक होगा शॉपिंग का, तो इतने ज़बरदस्त टॉप के जब फैशन शो होता है इवन हम तब भी देखते हैं कि टॉप के डिज़ाइनर्स आए होते हैं. और वी कैन नॉट इन अमेरिका वी कैन नॉट इवन ड्रीम ऑफ दोज क्लोथ्स, इतने खूबसूरत क्लोथ्स, इतने खूबसूरत कपड़े और डिज़ाइनर्स वाले कपड़े होते हैं. जाने की जिद ना करो, आज जाने की जिद ना करो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, यूं ही पहलू में बैठे रहो. जिद ना करो, हाय मर जाएंगे हम तो लुट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो. आ
जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम, तुमको अपनी कसम जान जा। बात इतनी मेरी मान लो, आज जाने की जिद न करो, हो आज जाने की जिद न करो। यूं ही पहलू में बैठे रहो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, आज जाने की जिद न करो। वक्त की कैद में जिंदगी है मगर, वक्त की कैद में जिंदगी है मगर, चंद घड़ियां यही है जो आजाद है। जिद न करो, आज जाने की जिद न करो। यूं ही पहलू में बैठे रहो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, जिद न करो। हाय मर जाएंगे हम तो लुट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद न करो, हो जिद न करो। पिछले दिनों हम लोग कुछ मसरूफ रहे, जैसे कि आप सबको पता है कि रमज़ान का बाबरकत महीना था और जिसमें हम सब ने रोज़े रखे, हमने खूब इबादत की, अल्लाह ताला को खुश करने की कोशिश की, क्योंकि बाकी तो सारे आपको पता है महीने हम अपनी मर्ज़ी से गुजारते हैं अपनी एक्टिविटीज़ में। अब हमने ये करना है, अब हमने ये करना है, अब हमने ये पार्टी अटेंड करनी है, अब हमने यहाँ जाना है, लेकिन ये एक महीना होता है जब जिसको हम सब लुक फॉरवर्ड कर रहे होते हैं और हमारा दिल चाहता है कि सुकून से बैठ के इबादत करें, अपने अल्लाह से बातें करें, क्योंकि हम सब का ईमान है, हम सब का अकीदा है कि वो हमारी बात सुन रहा होता है। और इस महीने में हम अपने खालिक के, अपने मालिक के, अल्लाह ताला के सबसे नज़दीक होते हैं, जो कि हमें कई दफ़ा ऐसी फीलिंग्स होती हैं। क्या आप लोगों ने कभी सोचा कि रमज़ान के महीने में कभी ऐसी फीलिंग्स होती हैं कि जैसे हम ये बात करेंगे, हम ये दुआ मांगेंगे और अल्लाह हमारे सामने है, अल्लाह सुन रहा है सब कुछ और वो हमारी ये बात, ये हमारी ये इबादत फ़ौरन कबूल हो जाएगी।
इसलिए हमें ये फीलिंग्स होती हैं, बहुत सारे लोगों को होती हैं। उसकी वजह यही है कि उस महीने में इतनी बरकतें, इतनी वो एक पॉजिटिव एनर्जी हर तरफ जा रही होती है। और कभी आप मस्जिद जाएं, जो लोग रेगुलरली तरावियां पढ़ते हैं और मस्जिद जाते हैं, उस वक्त ऐसा फील हो रहा होता है कि ये मस्जिद, जैसे उस मस्जिद में एक नूर नूर मतलब इतनी उसकी ब्राइटनेस होती है, इतनी वो हर चीज़ खूबसूरत लग रही होती है और इतना सुकून होता है कि कई दफ़ा मेरा अपना, जब मैं मस्जिद, मेरा अपना दिल किया कि मैं यहाँ पे रात गुजारूँ, यहाँ सारी रात इबादत करूँ। लेकिन ऑफ कोर्स डेफिनेटली जैसे कि बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, दूसरी घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, हम लोग ऐसा नहीं कर सकते। लेकिन मुझे इतनी अच्छी फीलिंग्स हुई और आई एम श्योर आप सबको बहुत अच्छी फीलिंग्स हुई होंगी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो देखिए नाज़रीन, अब हमें, अब उसके बाद ईद आती है। ईद पे हमें अपने प्यारे, अपने घर वाले बहुत याद आते हैं जो कि हमारे पाकिस्तान में, दुनिया की दूसरी जगहों पे हैं, और हम उनको मिस करते हैं और उनको याद भी करते हैं। और फिर वो चीज़ें भी याद आ जाती हैं, जैसे जो हमारा बचपना था, जो हमारी एक कॉलेज लाइफ थी, एक स्कूल लाइफ थी, और जो हम अपनी फ्रेंड्स और कज़न्स के साथ जाते थे, जैसे जो जो जहाँ पे रहते हैं हम लोग मिल के जाते, गैदरिंग होती थी चांद रात की। और कभी हम लोग जो इस्लामाबाद वाले हैं वो जिना मार्केट के चक्कर लगाते थे, उधर चले जाते, चूड़ियाँ, मेहंदियाँ, और बड़े मतलब आपस में वो एक हल्ला गुल्ला सा हो रहा है। जो लाहौर वाले हैं वो लिबर्टी चले जाते थे चूड़ियों के लिए, मेहंदियों के लिए, वैसे इकट्ठे हो जाते थे, सारी रात जागना, गपशप लगाना। और जो कराची में है वो उस जगह पे क्लिफ्टन या दूसरी जगहों पे, और अपने कज़न्स वगैरह के घर इकट्ठे हो जाते थे। तो ये एक उस ज़माने की, उस टाइम की इतनी ये खूबसूरत बातें हैं जो कि हम यहाँ आ जाते हैं तो हमें वो भूलती नहीं है, वो चीज़ें हमें याद रहती हैं, हम अपने साथ लेकर आते हैं। तो लेकिन यहाँ भी माशाल्लाह अब माहौल इतना अच्छा हो गया, अब सारे मुसलमान एक दूसरे से इतना मिलते हैं कि हमारे माशाल्लाह एक के बाद एक इतने इवेंट्स होते हैं ईद पे कि हमारी जो हमारे ईद के दिन थे, लिटरली रात तक आई वाज टोटली एग्जॉस्टेड, और मैंने कहा कि अब मेरे अंदर हिम्मत ही नहीं है कि अगले दिन मैं कहीं जाऊँ। तो माशाल्लाह ये एक बहुत ही, जिसे कहते हैं, पॉजिटिव बात है, बहुत अच्छी बात है कि हम लोग आपस में एक दूसरे को मिलते हैं, सबको बुलाते हैं, और ताकि हमारे बच्चों को भी ईद का पता चले, हमें भी ईद के बारे में, हमें तो खैर चलें ईद का पीछे से, बैक होम से वी हैव द आइडिया क्या चीज़ है, क्या इम्पोर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है। ऐसा हमारी आगने वाली नस्लों को, हमारे बच्चों को भी ईद के बारे में पता चलता है कि हाउ इम्पॉर्टेंट इट इज़। तो नाज़रीन, इसके साथ ही रमज़ान के महीने के हवाले से मैं कहना चाहती हूँ कि देखें, रमज़ान में हम सब ने बहुत ही अच्छे काम किए, बहुत इबादत की, बहुत, और फिर एक चीज़ जो मैंने ख़ास नोट की कि इस दफ़ा हमारी जो फेसबुक थी, जो मीडिया था, दैट वाज फुल ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट व्हाट इज़ हैपनिंग इन द अदर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, जिसमें बेसिकली जैसे कि हम देखते हैं कि कैसे हो रहा है सीरिया में, क्या हो रहा है दुनिया में, जहाँ भी बमबारी हो रही है, जहाँ पे गुर्बत है, जहाँ पे मतलब आप समझें कि जहाँ पर भी खाने की किल्लत है, और जहाँ पे मतलब हेट क्राइम्स, वॉर और इस तरह की चीज़ें हैं, वहाँ पे बच्चे कैसे सफ़र कर रहे हैं, बच्चे कैसे बड़े, मतलब देयर सो मच गोइंग ऑन जो कि मेरे बयान से बाहर है, आई डोंट हैव वर्ड्स फॉर दैट। और जब हम वो देखते हैं, मैं सिर्फ एक चीज़ इसमें कहना चाहूँगी कि मैंने एक जुमला पढ़ा जो कि मेरी एक दोस्त ने लिखा हुआ था और मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, दैट इज़ सो मीनिंगफुल। उसने लिखा कि जब हम ये देखते हैं कि दुनिया में क्या हो रहा है, कितनी प्रॉब्लम्स में हैं लोग, तो मेरी जो डेली लाइफ की प्रॉब्लम्स हैं, That means nothing. They have, I mean, वो बहुत छोटी एक लगती हैं और बहुत ही, जिसे कहते हैं कि वो कुछ भी नहीं है as compared to जब हम देखते हैं कि exactly दुनिया में कितनी problems हैं लोगों को, जिनके parents बेचारे शहीद हो रहे हैं, जो बच्चे शहीद हो रहे हैं, जो मतलब आप समझें कि जो crimes, जो
बम ब्लास्ट हो रहे हैं या जो जिस तरह मारा जा रहा है बेदर्दी से जगह जगह पूरी दुनिया में लोगों को, जब हम ये चीज़ें पढ़ते हैं और जब हम देखते हैं गुर्बत देखते हैं और जब हम ये देखते हैं कि किसी के पास पानी नहीं है पीने को, खाने को खाना नहीं है, अच्छा खाना मैसर नहीं है, तो इतना दिल दुखता है। और जब हम अपने दस्तरखान देखते हैं, अपना देखते हैं कि हम तो जब खा रहे हैं तो हमारे जिस वक्त हम इफ्तारी कर रहे हैं तो माशाल्लाह 5-6 चीज़ें तो बनी होती हैं हमारे, हमने बनाई होती हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें इतना दिया, हम सब आपको हम सबको, कि हम हमारा जो दिल चाहता है हम कर रहे होते हैं। तो नाज़रीन, माशाल्लाह रमज़ान के महीने में हमारी जो स्पिरिट्स होती हैं वो बहुत हाई होती हैं, और हमारी कोशिश होती है कि हम जितनी खिदमत कर सकें, जितना लोगों के लिए कर सकें, ज़कात दें, सदका दें, और जो कर सकते हैं करें, और हम लोग करते भी हैं, बहुत करते हैं। हमारे मुसलमानों में तो ये बात माशाल्लाह बहुत अच्छी है कि हम अल्लाह के लिए, दीन इस्लाम के लिए, हम अपने लोगों की हमदर्दी में बहुत करते हैं। लेकिन यही जज्बा मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी कि हमें पूरे साल ये जज्बा दिखाना है, और हमें बहुत सॉलिड अपने मुसलमानों के लिए बहुत सॉलिड काम करना है, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए। इट्स फॉर द ह्यूमन बीइंग, दिस इज़ द ह्यूमैनिटेरियन कॉज, जिस जो हमें सारे लोगों के लिए करना है, बेशक के वो यहाँ पे लोग हों, बेशक के वो दुनिया के किसी कोने में लोग हों, हमें उनके लिए कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत जो अपनी कैपेसिटी में हमें करते रहना है, क्योंकि कतरा कतरा बन के जाके जब वो गिरता है तो एक दरिया बनता है। और इसी तरह हमें कतरा, हम सबको अपना एक एक कतरा उसके अंदर पूल करना है ताकि एक वो बड़ा समंदर और दरिया बन जाए। और हमें इसी तरह लोगों की खिदमत करनी है, लोगों की मदद करनी है, लोगों के लिए कुछ करना है और लोगों के लिए करते रहना है। हमें वी शुड नॉट स्टॉप इट, हमें ये नहीं कहना कि आज हमने ये कर दिया तो दैट्स एनफ, नो। हमारे सामने कोई और कॉज आता है, जंप इन टू इट, डू इट विद योर फुल एनर्जी, विद योर हार्ट, विद योर माइंड, और उसका आप देखेंगे इतना पॉजिटिव इम्पैक्ट है, इतना पॉजिटिव इम्पैक्ट है, ना कि जिसके लिए आप कर रहे हैं बल्कि आपके अपने लिए। मैं आपसे नाज़रीन शेयर करना चाहूँगी कि इस रमज़ान के महीने में अपना अलायंस ने भी बहुत काम किया है। अपना अलायंस जो कि फिजिशियंस स्पाउस ऑर्गेनाइजेशन है, उसने जगह जगह पूरे अमेरिका में, किसी ने शिकागो में, न्यूयॉर्क में, न्यू जर्सी, लॉस वेगस, मिशिगन, हमने बहुत सारी जगह, बहुत सारी स्टेट सिटीज़ हैं जहाँ पे हमने बहुत काम किया है। और हमारे लॉस वेगस में, बल्कि मैं अपनी टीम के साथ गई, हमारे जो सेक्रेटरी हैं अब्दुल गनी, उनके साथ हमने एक टीम बनाई जिसमें मेरी बहुत अच्छी दोस्त डॉक्टर नसरीन, उनके बच्चे, हमारे बच्चे, बहुत सारे लोगों के हमारे बच्चे, हम लोग उधर गए। हमने होमलेस, यहाँ पे जो होमलेस आते हैं होते हैं, उनके लिए हमने खाना प्रोवाइड किया। और उसमें जो हमारे बच्चों की टीम थी नाज़रीन, मैं आपसे स्पेशली शेयर करना चाहती हूँ कि वो खुशी हमें तो हुई जब हमने उन होमलेस को वी प्रोवाइडेड देम विद फ्री फूड, लेकिन जो खुशी और जो अचीवमेंट, सम सेंस ऑफ पॉजिटिविटी, सेंस ऑफ अचीवमेंट, सम सेंस ऑफ डूइंग समथिंग गुड, जो मैंने बच्चों के चेहरों पे देखी, इवन दैट वॉज प्राइसलेस, दैट वॉज प्राइसलेस। इवन मैं आपसे, आपको बताना चाहूँगी, मेरी छोटी बेटी है जो कि 5 साल की है, माशाल्लाह, आई मीन हाउ शी वॉज प्रोवाइडिंग द होमलेस विद द फ्री बॉटल वाटर, आई कांट शेयर एनफ विद यू द happiness she was, my daughter was feeling at that time। और उसने, मैं आपको उसकी वीडियो और पिक्चर दिखाऊंगी, और भी सारे बच्चों जो कर रहे थे हम सब आपको दिखाएंगे, जो दूसरे शहरों में हो रहा था, जो वेगस में हो रहा था, हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन जो एक छोटी सी बच्ची, मतलब मैं इसलिए आपको मिसाल देती हूँ कि एक जो छोटी सी बच्ची के दिल में जो मैंने जज्बा देखा, दैट वॉज बियॉन्ड वर्ड्स। तो नाज़रीन, एंड ये मेरा कहने का मकसद ये है कि जब हम कोई अच्छा काम करते हैं किसी ज़रूरतमंद के लिए, तो वो हमें ख़ुद बहुत
अंदर से बहुत खुशी देता है, बहुत सेंस ऑफ अचीवमेंट, सेंस ऑफ मीनिंगफुलनेस, अ पर्पज़ इन लाइफ। तो आप भी करके, आई एम श्योर आप में से बहुत सारे लोग करते होंगे, और करके देखें, इसकी एक अपना एक अपनी बात है, एक अपनी खुशी है। इससे बढ़ के और खुशी हम किसी तरह हासिल नहीं कर सकते। मैं आपसे दिखाना चाहती हूँ वो वीडियोज़, आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ जो कि अपना अलायंस के डिफरेंट चैप्टर्स ने बनाई हैं लोगों के लिए, बेशक कि वो किसी भी कैपेसिटी में हों, लोग होमलेस की मदद कर रहे हैं, बैटर्ड वुमेन की मदद कर रहे हैं, कहीं पर भी कोई अच्छा काम कर रहे हैं। लेट्स वॉच देम। Thank you.
तो नाजरीन, इट्स अ टाइम फॉर ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, वी विल बी राइट बैक. वेलकम बैक नाजरीन. तो हम पिछले सेगमेंट पे आपसे जिक्र कर रही थी मैं बहुत सारी जो हमने फिलंथ्रॉपिक वर्क किया है उसके बारे में. आप भी जो कुछ करते हैं हमारे साथ शेयर कीजिए, हम दिखाएंगे. क्योंकि मेरा मकसद, इस प्रोग्राम का मकसद ही ये है कि हम कम्युनिटी में जितनी पॉजिटिविटी ला सकते हैं, हम लोगों को जितना अच्छा काम करने पर इनक्रेज कर सकते हैं, हम करें. और जो लोग ऑलरेडी इतना कुछ कर रहे हैं कम्युनिटी के लिए, वो हमारे साथ शेयर करें ताकि हम लोगों को दिखाएँ और पता चले. क्योंकि कई दफ़ा अक्सर ऐसा होता है कि मुझे पता चलता है कि लोग इतना काम कर रहे हैं, बट वी डोंट नो अबाउट इट, एंड विच इज़, जो कि बहुत अच्छी भी बात है कि भाई बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. लेकिन आई थिंक अगर हम कम्युनिटी में उस चीज़ को शेयर करें तो बहुत सारे और लोग जो करना चाहते हैं या जो कुछ करने के बारे में सोच रहे हैं, उनको उस चीज़ पे इनकरेजमेंट होगी, वो आगे बढ़ेंगे. और देखिए, एक चीज़ पे मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ, यूनिटी इज़ स्ट्रेंथ. जब हम इकट्ठे मिलकर एक पॉजिटिव काम करते हैं तो उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा, उसका इम्पैक्ट बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आपने एक दरिया के सामने बंध बांध दिया और एक मज़बूत दीवार बन के आप खड़े हो गए हैं. ठीक है, इसी तरह जब हम अच्छे काम करेंगे तो हम एक मज़बूत दीवार एक दूसरे के साथ खड़े हो जाएंगे. लेकिन नाज़रीन, इस चीज़ को आगे बढ़ाते हुए जो बात मैं आपसे करना चाहती हूँ वो ये है कि हमें इस वक्त, आपको पता है कि यहाँ पे पॉलिटिक्स के कितनी हाइप चल रही है, पॉलिटिक्स के बारे में कितनी बातें हो रही हैं, पॉलिटिक्स को हमने कैसे मोल्ड करना है, हमने कैसे करना है, ये चीज़ें डिस्कस करना, इन चीज़ों के बारे में सोचना, इन चीज़ों के बारे में समझना बहुत इम्पॉर्टेंट है. और कुछ लोग हैं जो इम्पैक्ट डालने की कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन ऑनेस्टली दे आर नॉट गेटिंग दैट मच सपोर्ट, दे आर नॉट गेटिंग दैट मच मोटिवेशन, स्पेशली दे आर नॉट गेटिंग द सपोर्ट फ्रॉम आर कम्युनिटी. उसकी क्या वजह है? क्या आपने देखा नहीं कि हमारे साथ क्या हो रहा है? क्या आपने देखा नहीं कि कितनी बिगेट्री, हेट, रेसिसिज्म फैला हुआ है? क्या हमने आंखें बंद कर ली हैं और हम इसी तरह चलना चाहेंगे? और आपको पता है, जो कौमें ज़्यादा देर आंखें बंद करके बैठी रहती हैं, उनकी आंखें बंद नहीं रहती, उनके ऊपर दुश्मन अटैक कर लेते हैं, बेशक वो दुनिया में किसी भी कोने पे हो. अगर हम अपने लिए कुछ नहीं करेंगे, अगर हम उन लोगों को सपोर्ट नहीं करेंगे जो करना चाहते हैं, जो आगे बढ़ना चाहते हैं अपने लिए, अपने फेलो ह्यूमन बीइंग्स के लिए, अगर हम उनको सपोर्ट नहीं करेंगे और हम जेलसी में ही बैठे रहेंगे, तो फिर हम भी उसी चीज़ का शिकार हो जाएंगे, उसी प्रॉब्लम का शिकार हो जाएंगे जो कि आने वाले वक्तों में हम सबको फेस करनी पड़ेगी. क्योंकि आज हमने कुछ नहीं किया, क्योंकि आज हमने कुछ नहीं किया तो कल को हमारे ऊपर वो सारी प्रॉब्लम्स बहुत हैवीली इम्पोज हो जाएंगी. अगर हम देखिए, जैसे हमने कुछ सोचना होता है कि जी हमने डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, एंटरप्रेन्योर बनना है, क्या बनना है हमने, तो हम उसकी तैयारी शुरू से कर देते हैं. लेकिन अब चूंकि हमें पता है कि अगला टाइम हमारी नस्लों के लिए इट्स गोइंग टू बी अ वेरी टफ टाइम, हम क्या कर रहे हैं? कभी आपने सोचा है हम क्या कर रहे हैं? हम कुछ नहीं कर रहे हैं, हम बस बैठे हुए हैं, और जो कुछ करना भी चाहते हैं हम उसको क्रिटिसाइज़ कर देते हैं. तो देखिए, अब लेकिन इसके साथ ही मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि ये बात सबके लिए नहीं है. बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ड्यूरिंग माई जर्नी, ड्यूरिंग माई एक्सपीरियंस, आई केम अलॉन्ग सो मैनी गुड पीपल, सो मैनी पॉजिटिव पीपल. एक इतनी पॉजिटिव एनर्जी, आप जब अच्छा काम करते हैं तो नाज़रीन, बिलीव मी, देयर इज़ सो मच पॉजिटिव एनर्जी कम्स अराउंड यू एंड हेल्प्स यू एंड टेक्स यू वेयर यू वांट टू बी. और यही मैं चाहती हूँ कि हम सारे इसी तरह बन जाएं, एक दूसरे की हेल्प करने वाले, एक दूसरे से मदद करने वाले. और इस दफ़ा आपको पता है कि अपना कितना काम कर दिए, इवन अपना इज़ ट्राइंग टू हेल्प इन थ्रू देयर एडवोकेसी कमेटी, जो कि जिसका कि डॉक्टर इकबाल जफर हमीद ने डॉक्टर कामरान राव को चेयरपर्सन बनाया है. डॉक्टर कामरान राव इज़ वर्किंग डे एंड नाइट.
to make a difference, especially on logon ke liye, jo physicians jinke visas phase mein hai, unki help karne ke liye he made a committee. He is working there. Aur ab wo apni ek advocacy apna mein workshop bhi kar rahe hain, jo ki Saturday noon time pe hai. तो आप लोग आएँ, उसको ज्वाइन करें. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आर किड्स, जो कि स्पेशली इस एज में हैं कि वो समझ सकते हैं क्या हो रहा है, पार्टिसिपेट कर सकते हैं. तो आप लोग आएँ, आपके बच्चे आएँ उस एडवोकेसी कमेटी में, को अपनी फीडबैक दें. उसमें हो सकते हैं कुछ ऐसे आइडियाज़ शेयर हों जो आपको क्लिक करें, कुछ आपके आइडियाज़ हों जो हमें समझ में आए, तो उसमें आएँ. आप लोग ज़रूर पार्टिसिपेट करें, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. क्योंकि आजकल जो पॉलिटिक्स है ना, पॉलिटिक्स इज़ लाइक, बहुत सारे नाज़रीन, मैं ये चीज़ कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोगों से जब मैं बात करती हूँ, बिकॉज़ इट्स माय पैशन टू, तो जब मैं बहुत सारे लोगों से बात करती हूँ कि जी यू नो हाउ इम्पॉर्टेंट पॉलिटिक्स इज़, तो वही कहते हैं ओह नो वी डोंट थिंक सो, इट्स सो इम्पॉर्टेंट, इट हैज़ नथिंग टू डू विद आवर डेली लाइफ. बट दैट इज़ अ टोटली रॉन्ग कॉन्सेप्ट. पॉलिटिक्स इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ आर डेली लाइफ. हाउ, कैसे, आप मुझे बताएं कैसे. क्या आप जब घर से निकलते हैं दफ्तर जाने के लिए या किसी बच्चे को स्कूल छोड़ने के लिए, तो क्या आपकी गाड़ी, आपका होम इंश्योरेंस, आपकी कार इंश्योरेंस, आपकी प्राइस ऑफ योर गैस दैट यू पुट इन योर कार, उसके बाद आपके जो स्कूल फीस है बच्चों की जो स्टडीज़ हैं, फिर आपका अपना ऑफिस का काम है, हाउ यू आर अफेक्टेड, हाउ पीपल बिहेव यू विद यू इन योर ऑफिस, हाउ योर वर्क गेट्स इम्पेक्टेड बाई इट. सो ऑल दिस पॉलिटिक्स हाईली इम्पैक्ट ऑल दीज डेली एक्टिविटीज. द प्राइस ऑफ गैसोलिन, the health insurance, immigration reforms, everything is affected by politics. तो अगर हम इस चीज़ पे काम नहीं करेंगे, अगर हम उन कैंडिडेट्स को सपोर्ट नहीं करेंगे जो सीरियसली इन चीज़ों के बारे में सोचते हैं, those who listen to a common man, to an ordinary person, to and those who are very near to us, who know what, those who know that what are the problems the community, if the minorities are facing, the community is facing, and how to reform them. Jab tak hum un logon ko support nahi karenge, we will not be able to see any difference. हम में से कौन है जो नहीं चाहता टू गिव अ बेटर फ्यूचर, टू गिव अ बेटर फ्यूचर टू आर किड्स, टू आर नेक्स्ट जनरेशंस. हम सारे जाते हैं, हम सबकी ख्वाहिश है. तो हम क्यों नहीं सोचते कि हम थोड़ा सा काम कर लें इस सिलसिले में, थोड़ी सी उन पॉलिटिशियंस की, उन लोगों की हेल्प कर लें जो अब हमारे में, जैसे माशाल्लाह बहुत सारे मुसलमान हैं जिनके बारे में मैं सुनती हूँ कि वो खड़े हो रहे हैं किसी ना किसी पोजीशन के लिए, बेशक एनी लेजिस्लेटर पोजीशन में भी, इट्स अ स्टेट सेनेटर, इट्स अ कमिश्नर, इट्स अ गवर्नर, एनी पोजीशन. तो हम व्हाई डोंट वी गेट टुगेदर, व्हाई डोंट वी ऑर्गेनाइज्ड, वी मूव इन एन ऑर्गेनाइज्ड वे, कि उसमें हम उनकी हेल्प, हम जॉइंटली हम उनकी हेल्प कर सकें, एंड गिव देम अ सपोर्ट, गिव देम अ सिंसियर सपोर्ट. ठीक है ना, एक चीज़ होती है ना बड़ी सिंसेरिटी के साथ करना और एक बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से करने, तो वी कैन अचीव आर गोल स्लोली एंड स्टेडिली, वी कैन मेक एन इम्पैक्ट एंड वी कैन शो दैट हाउ इम्पॉर्टेंट इट इज़ दैट दे हैव टू लिसन, दैट द वाइट हाउस, द वॉशिंगटन हैज़ टू लिसन टू द माइनॉरिटी. और अगर हम अपने कॉज के साथ सिंसियर हैं और अगर हम अपनी कम्युनिटी के साथ सिंसियर हैं, अगर हम चाहते हैं कि आर किड्स शुड हैव अ गुड एंड ब्राइट फ्यूचर, तो हमें ये सब कुछ करना होगा, हमें पॉलिटिक्स में इम्पैक्ट डालना होगा. जब तक हम देखें, जब तक कि हम, अगर इसकी मिसाल ऐसे ही है कि हम एक बच्चे स्कूल जाते हैं और हम कहते हैं कि जी उनकी टीचिंग अच्छी नहीं हो रही, जब तक कि हम टीचर्स को अच्छा नहीं, जब तक हम टीचर्स को एजुकेशन नहीं देंगे, टीचर्स को सपोर्ट नहीं करेंगे, अपने हमारे उस तरह के टीचर्स नहीं होंगे जैसे कि हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे बने, तो तब तक हमारे बच्चे कैसे इम्प्रूव हो सकेंगे.
اسی طرح جب تک کہ ہمارے اس میں ہمارے حالات تب تک امپروو نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہاں پہ ایسے پولیٹیشینس نہ بیٹھے ہوں, دوز ہو آر ریڈی ٹو لسن ٹو اس, دوز ہو آر ریڈی ٹو نو وٹ آر دا پرابلمس دا مائنورٹیز اور دا مسلم کمیونٹی از فیسنگ. تو یہ چیزیں جب ہم نے رہنا ہے, جب ہمارے بچوں کا فیوچر ہے, ہماری نیکسٹ جنریشن کا فیوچر ہے, تو ہمیں ایٹ لیسٹ تھوڑا تھوڑا سوچنا ہوگا, تھوڑا تھوڑا اس چیز پہ عمل کرنا ہوگا. اور خاص طور پہ ہمارے جو ماشاء اللہ اور جو جیسے جو کھڑے ہو رہے ہیں, جو مسلمان کھڑے ہو رہے ہیں پولیٹیشین پولیٹکس کی فیلڈ میں, اور نومبر میں آپ کو پتہ ہے کہ الیکشنز ہیں, دوز دے آر ویری ویری امپورٹنٹ الیکشن, اور اس میں آپ لوگوں کو امپیکٹ ڈالنا ہے, آپ سب کو جانا ہے ووٹ ڈالنے کے لیے, اور دیکھیں کہ آپ کے علاقے میں, آپ کے شہر میں, آپ کی اسٹیٹ میں کون سے ایسے پولیٹیشینز ہیں جو کہ بہتری کے لیے کچھ کر رہے ہیں, جو کہ مائنورٹیز کے لیے کر رہے ہیں, مسلمانوں کے لیے کر رہے ہیں, اور جو کہ امیگریشن ریفارمز پہ یقین رکھتے ہیں, کیونکہ امیگریشن اس وقت ایک بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے جس میں بہت سارے ویزاز ریفیوز ہو رہے ہیں, فیملیز آر گیٹنگ جن کو فیملیز کو الگ کیا جا رہا ہے, دیر از لاٹ آف ہیریسمنٹ گوئنگ آن, بہت کچھ ہو رہا ہے جو کہ ہم سن رہے ہیں, ایوری ڈے نیوز ہیں کہ بھائی خاص طور پہ میکسیکنز جو ہیں میکسیکو سے آتے ہوئے جو پیرنٹس ہیں بچے ہیں, بچوں کو الگ کہیں رکھا جا رہا ہے, پیرنٹس الگ ہیں, وچ از ویری اسکیئری. اگر آپ ان چیزوں کے بارے میں سوچیں اور سنیں تو یہ ایک بہت جسے کہتے ہیں نا یو گیٹ ویری اسکیئرڈ کہ ایک اتنی ڈیولپ کنٹری میں ایسے ہو رہا ہے. بٹ اینی ویز وی ہیو ٹو فائٹ, وی ہیو ٹو ڈو آر بیسٹ, اور خاص طور پر جب الیکشن میں آپ اپنے لیجسلیٹر سے بات کریں, دے آر ریڈی ٹو ٹاک ٹو یو, بلیو می دے آر ریڈی ٹو ٹاک ٹو یو. ہم سوچتے ہیں نا کئی دفعہ کہ دیٹ از ابو اینڈ بیونڈ آر ریچ, ایسی کوئی بات نہیں ہے, دے ریڈی ٹو ٹاک ٹو یو, دے ول لسن ٹو یو. Just try to help them, try to support them, whether it's doing their fundraiser, whether it's arranging a group of people who are going to vote for them, meet and greet kare, jo aap impact dal sakte hain kare, aur mashallah bahut sare log kar rahe hain. Basically main aapko ye batana cha rahi hu ki ye kaam bahut tezi se ho raha hai aur bahut sare log kar rahe hain, aur ڈاکٹر کامران راؤ ایڈوکیسی کمیٹی اپنا کی ایڈوکیسی کمیٹی کے جو چیئر پرسن ہیں, ہی از ڈوئنگ ہز بیسٹ ٹو میک این امپیکٹ, اور ایک بہت ہی اچھے اور ٹیلنٹڈ لوگوں کا انہوں نے بنا اس میں اس گروپ کو ڈالا ہوا ہے, جو کہ اپنی جگہ پہ ڈفرینٹ اسٹیٹس میں دوز ہو ہیو امپیکٹ اوور دیئر, دوز ہو ہیو ریسورسز, دوز ہو کین کانٹیکٹ ٹو دا کانگریس اور دا سینیٹر پیپل اوور دیئر, اور اس کے تھرو وہ جو ویزاز پھنسے ہوئے ہیں لوگوں کے اس میں امپیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اور بہت سارے کویشچن آتے ہیں جی کہ ہمیں کیا ضرورت ہے پالیٹکس میں آنے, پالیٹکس میں مطلب وائی should we waste our energies, جو ہونا ہے وہ تو ہو ہی رہا ہے. تو اگر ہم یہی سوچتے رہیں گے تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا, اور ہم جو ہیں وہ بیٹھے رہ جائیں گے اور باقی قومیں آگے نکل جائیں گی. بٹ ہمیں ہاتھ پاؤں ہلانے ہیں, ہمیں محنت کرنی ہے, ہمیں سوچنا ہے, سوچ سے عقل سے کام لینا ہے, دماغ سے کام لینا ہے کہ ہم آگے کیا, ہمیں آگے ہماری جو اسٹریٹجی ہے وہ کیا ہونی چاہیے. ناظرین اس کے ساتھ ہی میں آپ کو اپنا کی ایڈوکیسی کمیٹی جو کہ ڈاکٹر کامران راؤ جس کے چیئر پرسن ہیں, انہوں نے ایک بہت ہی خوبصورت ویڈیو تیار کی ہے جس کا مقصد ہے کہ عام عوام کو, عام لوگوں کو موٹیویٹ کرنا کہ وائی دے شوڈ کم اینڈ دے شوڈ پارٹیسپیٹ ان اینی پروسیس ان اینی تھنگ ان پالیٹکس وٹ ایور دے کوڈ ڈو. Hello everyone. The UPNA Advocacy Committee will host a civic engagement workshop on July 7th at 12:30 p.m. during the summer meeting. The real question is why advocacy group is important for us. To educate ourselves and our younger generation and learn why it's important to become part of the political process. And why it is important to become part of institutions like State Department. Is it enough to focus on becoming a doctor or an engineer? Or merely an entrepreneur making millions? Maybe living lavishly, but will have no role in decision making. Which means someone can make any decision without your engagement. Those decisions may or may not be beneficial for you and your significant others. So let us get together and learn something from the experience of those who have achieved something in this regard. And for those who are working hard to make the difference.
See you there. Bring all of your friends with you. If you don't have a voice, someone else will. इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ, इंशाल्लाह आपसे फिर मिल मुलाकात होगी एक नई बात के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।